दोस्तों, हम सब ने कभी ना कभी ट्रेन में सफ़र किया, पर लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रेन का आविष्कार कब और किसने किया होगा? असल में ट्रेन का आविष्कार यूनाइटेड किंगडम के रहने वाले रिचर्ड थ्योरेटिक ने किया था। 21 फरवरी 1804 को उन्होंने पहला भाप से चलने वाला इंजन बनाया था, पर लेकिन कुछ कारणवश उन्हें सफलता नहीं मिल सकी। उसके बाद इंग्लैंड के रहने वाले गेर्गो स्टेफसन ने इसके ऊपर प्रयोग किया और उन्होंने 23 सितंबर 1825 को हमें एक सफल ट्रेन मिल सकी। तो हम ये कह सकते हैं कि रिचर्ड थ्योरेटिक ने शुरू किया और गेर्गो स्टेफसन ने खत्म किया।